શ્રી વલ્લભાધિશકી જય શ્રી ગોસાઇજી પારમ કી જય શ્રી ગોસાઇજીનું નામ રત્નાખ્ય સ્તોત્રનું એકસો આઠમું નામ શ્રી કૃષ્ણનું ગૃહિત એક પ્રાર્થનીય પદાંબુજ શ્રી કૃષ્ણે અંગીકાર કરેલા જીવો જ શ્રી ગોસાઇજીના ચરણકમણની પ્રાર્થના કરી શકે છે શ્રી ગુસાઈજી સાક્ષાત શ્રી કૃષ્ણ હોય તેમની કૃપા મેળવવા તેમના ચરણાર્વિંદ પ્રાર્થના કરવા યોગ્ય છે અને શ્રી ગુસાઈજીના ચરણાર્વિંદના સેવનથી પુષ્ટિ ભક્તિ અને શ્રી યુગલ સ્વરૂપની પ્રાપ્તિ થાય છે અને વાર્તા ચરિત્ર પ્રસંગમાં રસખાન સૈયદ પઠાન નિત્ય લીલાના રસ સિદ્ધા તેમના વાર્તાજી આવી રહ્યા છે सो रसखान दिल्ली में रह तो एक साहूकार के बेटा पर बहुत आसक्त हो तो और वह छोरा कछु खा तो वाकी झूठ नहीं हो वही लेके वह रहते एक बेर वैष्णव ने कही जो तेरो मन वा छोरा में ऐसो आसक्त है तैसो मन प्रभु में लगावे तो तेरो काम हो ही जाए रसखान ने कही प्रभु कौन सो कहते मैं तो कच्छू जानत नहीं वैष्णव ने कही जो श्रीनाथ जी प्रभु है और वैष्णव की पाग में श्रीनाथ जी को चित्र तो मुकुट काशनी के श्रृंगार को काड़ी के रसकान को दिखायो चित्र देखा थी रसकान को मन फेरी गयो आखन ते जल प्रवाह चल चलियो चल व छुरा में ते स्नेह मिटी गयो वैष्णव से कही मबू कहा रहत है वैष्णव ने कही ब्रज में रहत है और वह चित्र लेत ब्रज को उठी चलियो मार्ग में जहाँ देवालय आवे तहाँ दर्शन कर तो फिरे सब ठिकाने दर्शन किए पर ऐसो स्वरूप कहूँ दिसे नहीं फिरत फिरत एक दिन श्री गोवर्धन पर्वत पे चढ़ियो तहाँ सिंगपोर पे पौरिया ब्रजवासी ठाड़े आते रसखान को धक्का मारी के बाहर काढ़ी दीने रसखान गोविंद कुंड पे जाए बैठियो मन में विचारी इतने जगह मैं गयो कहूँ मोको काहू ने धक्का न मारियो जहाँ ऐसे महबूब राहत है तहाँ ऐसी करड़ी चौकी रहत होगी ऐसे विचारी गोविंद कुंड पर जाए बैठियो श्रीनाथ जी के मंदिर सो टकटकी लगाई देनी और श्रीमुख सो कहो करे या घर में महबूब रहते इनके दर्शन किए बिना कहूँ न, न जाऊंगो भूख प्यास की सुधी न रही ऐसे कर तीन दिन हो गए श्रीनाथ जी विचारे जो भूखे या के प्राण निकसी जाएंगे और ताज समय श्री गोवर्धन नाथ जी अपनों श्रृंगार हतो सो वड़ो करी जैसू श्रृंगारवाद चित्र में हतो तैसे वस्त्र आभूषण अपने हस्त धरी गाय ग्वाल सखा सब साथ लेके पधारे जी की शिखर पर चढ़ी के वेणुनाद किए यह सुनत ही रसखान को निश्चय भयो मूर्ति में महबूब देखे है सो ये महबूब है श्रीनाथ जी को पकरन को दौरियो श्रीनाथ जी ताही समय अंतर्धान हो गए श्री गोकुल पधारे श्री गुसाई जी पोड़े अते शीना जी ने श्री गुसाई जी के केस पर हस्त के जगाए श्री गुसाई जी जागी के कहे भक्त ताप निवार काय नमः श्री गुसाई जी ने शीनाथ जी से कही एक दैवी जीव है बड़ी जाति को है और तीन दिन को भूखो बैठो है आज मैंने वाको दर्शन दिनो पर वो वह मोको पकरन को आयो सो मैं यहाँ आयो हूँ श्री जी कहे तुम वहां सो भाजी काहे को आए तब शीना जी ने कही वह मोको स्पर्श करवे को करो और मेरे तो यह प्रतिज्ञा है जा जीव को तुम रम समन करावोगे तीन सो हो बोलूंगो तीन ही को अपने अंग स्पर्श कराऊंगो और तीन ही के हाथ को अरो सो ये तीनों वस्तु तिहारे संबंध बीना काहू को सिद्ध न होगी शिख साई जी बहुत हरखे तहा ते बेगी श्यमुना जी के तट पर आए नाव में बैठी घोड़ा पर असवार हो बेगी श्रीनाथ जी द्वार पधारे, सुदे सुधे गोविंद कुंड गए तहा रसखान ने शिखु जी के दर्शन किए मन में विचारे ये घोड़ा पेते उतरे है सो महबूब के मित्र दीसत है श्री गुसाई जी के पास बिनती करी साहिब या घर में महबूब रहते है तासो मेरो मन बहुत आसक्त भयो है यह तुम्हारो मित्र है सो अब मौको तुम मिलाई देव श्री गुसाई जी प्रसन्न हो पूछे तेने हमारी मित्रता कैसे जानी रसा रसकार ने कही तुम आए हो ताही समय ते तुम्हारी आंखी या ही घर की ओर लगी रही है હજુ તો નથી શ્રીનાથજી મળ્યા નથી શ્રી ગોસાઇજી મળ્યા પણ બંને સ્વરૂપની મિત્રતા છે તે રસખાનજી જાણી ગયા અને શ્રી ગોસાઇજી કહે તું ના આવ રસખાન નાયકે શ્રી ગોસાઇજી ક્યાં ગયા એ ઠાડો ગયો વાકો નામ સુનાયો પાછે મંદિર મેં દર્શન કરવાય तब रसखान ने शीना जी के दर्शन किए बहुत प्रसन्न भयो पाछे वह बाहर जाए हुए लगे तब श्री जी ने वाकी बाह पकड़ी के कहो अरे सारे अब कहा जाते दिन ते श्री जी गोचारण को पधारते तब रसखान को संगले पधारते और वह सगरी लीला के कवित दोहा चौपाई सवैया करते इनको गोपी भाव सिद्ध भयो हो तो તો જે જીવ પર શ્રી કૃષ્ણ અનુગ્રહ કરે તે જ શ્રી ગોસાઇજીના ચરણ કમળની પ્રાર્થના કરી શકે છે અને શ્રી ગોસાઇજી પછી તે જીવને શ્રીજીને મેળવી આપે છે શ્રી શ્રીકૃષ્ણ અનુગૃત એક પ્રાર્થનીય પદામ બુજાય નમ હર્ષ વલ્લભાધી શકી જય